गाइस ये बंदा यूट्यूब पर एक वीडियो देखता है जिसमें कि गुब्बारे के अंदर कोलगेट को डालकर जाली वाले कपड़े के साथ प्रेस करते हैं तो काफी कमाल का सीन क्रिएट होने लगता है। जिसके बाद आपके तरह इस बंदे को भी इस वीडियो पर बिल्कुल यकीन नहीं होता है और ये बंदा भी यह वीडियो रियल लाइफ या कुछ जानने के लिए अपने घर पर ट्राई करने की सोचता है। जिसके बाद ये बंदा इन सभी चीजों को अपने घर पर मंगा लेता है और वीडियो में दिखाया गया जैसा करने लगता है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है इस बंदे का भी सेम वैसे ही सीन क्रिएट हो पाएगा? नहीं तो उसे देखने से पहले अगर आप भी पैसों ज्यादा अपनी माँ से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और कमेंट में आई लव यू पापा जरूर लिखिएगा। उसके बाद ये बंदा जब गुब्बारे को कपड़े के साथ प्रेस करता है तो सेम वैसे सीन क्रिएट होने लगता है।